हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। और बहुत लंबा टाइम हो गया है, 1 वीक हो गया है मैंने कोई वीडियो नहीं डाला है, तो उसके लिए वेरी वेरी सॉरी। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने वीडियो नहीं डाला है, तो आई एम रियली सॉरी। और मैं आज एक वीडियो चैलेंजिंग वीडियो लेकर आई हूँ आपके लिए। और अभी यहाँ पे ना हमारे घर के बाहर बच्चे खेल रहे हैं, तो शोर हो रहा है, तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। बच्चे खेल रहे हैं तो भगा तो नहीं सकती मैं उन्हें। और आपके लिए एक स्नीजिंग चैलेंज लाई हूँ, मैं स्नीजिंग करूँगी मैं। और स्नीजिंग चैलेंज कोशिश करूँगी कि अच्छी लगे आपको, थोड़ा सा फ़नी भी लगे। और प्लीज़ आप लोग अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। और जिन्होंने अभी अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, मेरी वीडियोस को देख रहे हो, तो उनको दिल से थैंक यू, धन्यवाद। मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, मेरे चैनल को देखने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, कमेंट करने के लिए, लाइक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलिए फिर अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं वीडियो कर रही हूँ, ये रेड चिली पाउडर है, इसके साथ मैं स्नीजिंग करूँगी। और कोशिश करूँगी कि मुझे स्नीजिंग जो आए ओरिजिनल आए। और देखते हैं आती है कैसे होता है। छींक आ रही है ना, छींक के साथ आंखों में पानी भी आ रहा है और बहुत लगी है। गुदगुदी गुदगुदी सी हो रही है। और प्लीज़ रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को बच्चे ना देखें, और बच्चे इस वीडियो को देखकर कोई भी कलाकारी ना दिखाएं। ये वीडियो जो है वो अडल्ट के लिए है, बड़ों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। प्लीज़ बच्चे से स्किप करें। तो मैंने तो गला भी बैठ गया, चैलेंज कर दिया है और मुझे 6 स्नीजिंग आई हैं। और तो फिर ज़्यादा मैं नहीं करूँगी, फिर मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। और सच में अंदर तक ना ऐसा हो रहा है जैसे खद्दे लग रहे हैं अंदर, अजीब सा हो रहा है। तो बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं कोशिश करूँगी मैं डेली वीडियो डालूँ। और कोई क्वेश्चन होगा या फिर कोई कहना होगा आपने, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा मुझे। तब तक के लिए बाय बाय, ध्यान रखिए अपना, खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।